हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे एल्केन एल्कॉफ कफ सिरप। इसमें आपको ब्रोमैक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्बोटोलिन सल्फेट, क्लोरफेंसिन एंड मेंथोल जैसे कार्गोसोल्स मिलते हैं, जो एक शेड्यूल एच ड्रग है। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिलती है। एल्कॉफ कफ सिरप बलगम वाली खांसी के लिए रामबाण की तरह ट्रीट करती है और बेहतर रिजल्ट देती है। तो गाइस यूज करिए और फीडबैक अवश्य दें। अगर किस मेडिसिन का आप रिव्यू चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। थैंक यू।